हाँ जी, तो स्वागत है जी अज की वीडियो चो। जे किसी वीर ने कोई भी खेती संद वेचना हो तो अपना नंबर स्क्रीन पर शो हो रहा है। इस नंबर पर तुम अपने साधन दी 5-7 फोटोआं ते डिटेल दस के शेयर कर दो, तो साधन की बिल्कुल फ्री ऐड कर दी जाएगी। हाँ जी, तो अज लैके आए हैं जी न्यू होलैंड 3630 प्लस 2013 मॉडल ट्रैक्टर आ जी। 3500 घंटे चलिया है ट्रैक्टर। बाकी टायरां वगैरह की कंडीशन तुहाडे सामने आ जी। ट्रैक्टर दे चारे टायर नाल दे आ जी। ट्रैक्टर दे लिंकां वगैरह तो बिल्कुल वधिया कंडीशन का ट्रैक्टर आ जी। बहुत वधिया कंडीशन का ट्रैक्टर आ जी। मुक्तसर एरिए च खड़ा जी ट्रैक्टर। मालक वीर वालों इस ट्रैक्टर की डिमांड 4,70,000 रखी गई है। बाकी मौके पर मानतान हो जू। जिस वीर ने ट्रैक्टर लेना मालक का नंबर टाइटल ते दिता है, मालक वीर नाल संपर्क कर लवे। धन्यवाद जी वीडियो वेखण लई। ਜਿਹੜੇ ਵੀਰ चैनल ते नवे चैनल ਨੂੰ कर लो सबसक्राइब ते वीडियो ਨੂੰ कर दो ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ शेयर जी।